اللهم صل على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. اللهم ربنا زدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، آمين يا رب العالمين. اتفورسي ولا تجعل عليهم إنما نعد لهم عدا ولا دونا تجعل تعجل سوري تعجل آپ جلدی کیجئے عليهم ان پر آپ جلدی نہ کیجئے ان پر کن پر ان لوگوں پر جو کہ گنہگار ہیں جنہوں نے اللہ کی نافرمانی کی اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک ٹھہرایا اللہ کی آیات کا مذاق بنایا اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ ان کے بارے میں جلدی نہ کیجئے ایسا نہ ہو کہ شیطان کے ابھارنے سے برائیوں میں جلدی کرنے والے کے بارے میں آپ بھی عذاب کے بارے میں جلدی کریں کہ یہ برائیوں میں جلدی کرتے ہیں تو ہم بھی عذاب میں جلدی کر دیں نہیں اللہ کہتے ہیں آپ کو جلدی کرنے کی ضرورت نہیں ہے ٹھیک ہے یعنی آپ بالکل ایسا نہ کیجئے صبر اور حوصلے سے انتظار کریں اس پر حجت پوری ہونے دیں انما نعد لہم عدا آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت ہی نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ بات جو ہے فرمائی کہ وقار اور بردباری اللہ کی طرف سے ہے اور جلد بازی کس کی طرف سے ہے شیطان کی طرف سے تو کسی بھی معاملے میں جلد بازی اختیار نہیں کرنی چاہیے بڑی کول مائنڈ پرسنالٹی جو ہوتی ہے نا کول لوگ جو ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ امپریسو پرسنالٹی ہوتے ہیں کسی بھی معاملے میں وہ آپ معاملات میں دیکھیں اخلاقیات میں دیکھیں عبادات میں دیکھیں جو کول پرسن ہوتا ہے اس کی زندگی میں سکون زیادہ ہوتا ہے قدرے اس بندے کے جو جلد بازی اختیار کرتا ہے ہر معاملے میں تو آپ کو کسی بھی معاملے میں جلدی اختیار نہیں کرنی چاہیے جلد بازی کا جو کام ہے وہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے تو شیطان لوگوں کو برائیوں میں جلدی کرنے میں ابھارتا ہے تو یہ نہ ہو کہ وہ آپ کو بھی جلدی کرنے پہ ابھارے کہ دعا کرو اللہ سے اور ان کے لیے عذاب مانگو اور ان کے ساتھ رحم نہ کرو بالکل بھی نہیں اللہ کہتے ہیں انما نعد لہم عدا انسان کے اطمینان سکون صبر اور استقامت کے لیے اس خوشی سے بڑھ کر کیا چیز ہو سکتی ہے کہ اس کا سب سے زیادہ طاقت اور مضبوط دوست سب سے زیادہ قوت والا مددگار مسلسل اس کے دشمن کی نگرانی کرتا ہے تو ہمیں نگرانی کرنے کی ضرورت نہیں اپنے دشمنوں کی ہمارے دشمنوں کی نگرانی کون کر رہا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کون ان کے وقت کو گن رہا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ان سے بدلہ لینے ان کو جواب دینے ان کو ٹانٹ کرنے جیسے انہوں نے ہمیں کیا ان کو ہرٹ کرنے جیسے انہوں نے ہمیں ہرٹ کیا اس کی ضرورت نہیں ہمیں کوئی تھوڑا سا ہرٹ کرتا ہے یا ہمیں کسی کی طرف سے تکلیف پہنچتی ہے نا تو ہم کہتے ہیں جب تک ہم اس کا جواب نہیں دیں گے ہمیں سکون نہیں ملے گا آپ دیکھیں اللہ کے رسول کو کن دشمنوں کے مقابلے میں صلہ رحمی اور
हौसला और सब्र करने की तौफीक दे दिया। ये वो लोग हैं जो अल्लाह की आयत का मजाक उड़ाते हैं, ये वो लोग हैं जो क़यामत का मजाक उड़ा रहे थे। कल आपने पढ़ा ना कि वो शख्स कह रहा था कि अल्लाह मुझे क़यामत के दिन भी माल और औलाद देगा तो मैं तुम्हारा बदला चुका दूँ। अल्लाह उन लोगों से मुतल्लिक जब बात करते हैं तो हुक्म देते हैं कि आप जल्दी ना करें। तो हम अपनी मुसलमान बहन भाइयों दोस्तों रिश्तेदारों के बारे में बहुत जल्दबाजी का रवैया अपना लेते हैं और फिर उस जल्दबाजी में जो हमारा दिल आता है ना, दिल में शैतान हमसे जो करवाता है हम कर गुजरते हैं। अल्लाह हम सबको हिम्मत और हौसला दे और हम अपने मामलात में सब्र और हौसले के साथ काम कर सकें ताकि हम अपने रिश्तों को भी सेव करें और हम अपने अखलाक को भी अपने किरदार को भी। ولا تجعل تعجل عليهم आप जल्दी ना कीजिए उन पर। انما نعد لهم عدا और दुश्मन से दुश्मन के लिए इससे बढ़कर परेशानी की बात नहीं हो सकती कि उसकी निगरानी उसके दिन गिने जा रहे। किसी सूरत नहीं बढ़ सकते उसके फिर जल्दी कैसे। ठीक है, तो बाद सल्फ जब ये आयत सलफ ये आयत पढ़ते थे ना तो रोते और कहते हैं कि गिनती खत्म होने का नतीजा पता क्या है, तेरी जान का निकलना, तेरा कब्र में दाखिल होना, तेरा अहलो अयाल से जुदा हो जाना। एक और बुजुर्ग फरमाते हैं, हर सांस जो तुझे जिंदगी बख्श रहा है तेरी जिंदगी के सांसों की गिनती कम करता जा रहा है। हर फिर उस शख्स की जिंदगी का क्या हाल है जिसे जिंदा रखने वाली चीज ही उसकी जिंदगी का के जवाल का सबब बने। यानी कहते हैं कि इंसान के लिए इससे बढ़कर अफसोस तक बात क्या हो सकती है कि जिसने जिंदगी दी वही उसे जिंदगी ले रहा है, दिन कम कर रहा है। फिर इस तरह एक शायर ने भी इसके बारे में लिखा कि हर दोस्त अपने दोस्तों से अचानक छीन लिया जाने वाला है, मौत को कोई दरबान रोक सकता है ना कोई पहरेदार, दुनिया और इसकी लज्जत के साथ कैसे खुश हो सकता है वो नौजवान जिसका एक एक लफ्ज और सांस काउंट हो रहा है। इन्नमा नअद्दु लहुम अद्दा, गिना जा रहा है। कहते हैं वो शख्स कैसे खुश रह लेता है, कैसे लज्जतें दुनिया की महसूस कर लेता है जिसका एक एक सांस एक एक लफ्ज गिना जा रहा है। कैसे वो बड़ी बड़ी बातें कर लेता है, कैसे वो दुनिया की रंगीनियों में रंग जाता है। ठीक है, तो इसलिए हमें क्या करना है, अपनी इस्लाह करनी है। हमें ये बात क्या समझाई जा रही है, हर मामले में सोच समझ के जिंदगी गुजारना। जब हमारी सोचने वाली नियत होगी, एहसास वाली, शर्मिंदगी वाली, तो यकीनन फिर ऐसा होगा कि हम अल्लाह की बात पर भी नज़र रखेंगे। इन्नमा नअद्दु लहुम अद्दा, ये आयत हिला देने वाली आयत है। क्यों? क्योंकि ये आयत हमें आखिरत की याद दिलाती है, ये आयत हमें इस चीज़ का एहसास दिलाती है कि हमें वापसी का सफ़र भी अख्तियार करना है। हमारी सांस काउंट हो रही है, हमें यहाँ से मूव करना है। यौम नहशुरु अल-मुत्तकीन इला अर-रहमान वफ़दा, जिस दिन हम इकट्ठे करेंगे किन लोगों को, मुत्तकी लोगों को, किस तरफ, रहमान की तरफ, वफ़दा मेहमान बनाकर। यहाँ जन्नत और जहन्नम का जिक्र नहीं किया, बस अल्लाह ताला ने लोगों की सिफात का और उनके साथ पेश आने का जिक्र किया कि कैसे मेज़बान होंगी, कैसा मेहमान होगा। तो मेहमान और मेज़बान की जब बात हो तो फिर वहाँ से अंदाज़ा हो जाता है कि जब मेज़बान
इस तरह का रवैया, यानी मेज़बान ऐसा है तो गोया कि उसने उसको कुछ ना कुछ ऐसा देना है कि जो किसी और को नहीं मिला। ठीक है, तो वफदा जो है ना, वाफिदुन की जमा है, इसका मतलब होता है किसी के पास जाना। वफद, वफद कहते हैं चंद आदमियों की जमात को जो किसी अहम काम के लिए या कोई तोहफा लेकर या तोहफा हासिल करने के लिए किसी बादशाह या बड़ी शख्सियत के पास जाते हैं। ठीक है, तो बाज़ औक़ात आपने देखा होगा कि लोग जाते हैं और फिर उनकी कितनी मेहमान नवाजी की जाती है, किस कदर उनका अच्छा सलूक किया जाता है। तो मुत्तकी लोग रहमान के मुअज़्ज़ज़ मेहमान बनकर जाएंगे, यानी दुनिया में शाही मेहमानों के कदम ज़मीन पर नहीं टिकते, तो उस दिन अल्लाह के मेहमानों की क्या कैफियत होगी। बेहद और बे इंतहा रहम करने वाले बादशाह के मुअज़्ज़ज़ मेहमानों के एजाज का अंदाजा कोई कर सकता है? किसी को अंदाजा हो सकता है कि अल्लाह के मेहमानों की मेहमान नवाजी कैसे की जाएगी? कभी सोचा? हम बड़े बड़े लोगों के मेहमान तो बनना चाहते हैं, क्या सोचा कि हम अल्लाह के मेहमान बने, अल्लाह की जानिब चले, अल्लाह की जानिब कदम बढ़ाएं? ये तभी हो सकता है जब हमारी नज़र इन्नमा नअद्दु लहुम अद्दा इस पर होगी, जब हमारी नज़र आहरत पर होगी, कुल सिरात पर होगी, महशर के मैदान पर होगी, और हम अपने अमाल को बेहतर से बेहतर करेंगे कि ये सब कुछ इधर ही छोड़ जाना है। साथ क्या लेकर जाना है? अपनी नेकियां, अपने अमल। और अगर ये सोच रखेंगे तो दुनिया के अंदर खो जाने से बच जाएंगे इंशाअल्लाह। वनसूक अल-मुजरिमीन इला जहन्नम विदा, वनसूक हम हां के ले जाएंगे, और नसूक जो है आपने ये लफ्ज पहले भी पढ़ा होगा, इससे मिलता जुलता। साक यसूक सौकन कहते हैं जानवरों को हांकना, हांककर चलाना। बाज़ूकात किसी को भी चलाने के मीनिंग्स में ये लफ्ज इस्तेमाल होता है। सो ज़ुमर के अंदर भी आता ना, वसीक अल्लज़ीन तक़ौ रब्बहुम इला जन्नति ज़ुमरा, और वो लोग जो अपने रब से डर गए ग्रो दर ग्रो जन्नत की तरफ ले जाएंगे। किसी भी चीज को चला कर हांक कर लेके जाना, ठीक है, हांक कर लेके जाना मुजरिमों को जहन्नमा, जहन्नम में। बिरदा सहद प्यासा, बिरदा बारिदुन की जमा है, और वारदा यरिदु वरूदन कहते हैं पानी पीने के लिए जाना, क्योंकि इस मकसद के लिए प्यासा ही जाया जाता है, इसलिए विरदा का मतलब इस्तेमाल हुआ है प्यासे। तो हम उनको जहन्नम में सख्त प्यास की हालत में लेकर जाएंगे, और वहां पर उनको पानी ठंडा नहीं मिलेगा, गर्व खोलता हुआ पानी, और जब वो प्यास के लिए पानी मांगेंगे तो उनको कहा जाएगा तुम्हारे जहनों से जो पीप निकलती है वो पियो, वो ये पियेंगे तो उनके गले से हलक से नीचे नहीं उतरेगा, उसकी स्मेल उनसे बर्दाश्त होगी, लेकिन चूंकि मजबूर होंगे तो उनको पीना पड़ेगा। तो जहन्नम के अंदर बहुत से अजाब होंगे। मेहमान नवाजी और मेहमान की बात इसलिए की गई क्योंकि एक तो यह है कि वहाँ पे हमें हर रोज़ मेहमानों की तरह ट्रीट किया जाएगा, ये नहीं कि हमें हमेशा नहीं रहना पड़ेगा, लेकिन हमेशा की तो होगी, वो उसका तो जिक्र अल्लाह ने कुरान में बारहा फरमाया, लेकिन मेहमान नवाजी ख़त्म नहीं होगी। हम किसी के घर में भी जाएँ तीन दिन तक, दो दिन तक, पाँच दिन तक लोग हमारी मेहमान नवाजी करते हैं, फिर उकता जाते हैं, फिर हमें वापस भेज देते हैं, हमेशा की मेहमान नवाजी, आराम से रेस्ट करनी है और बस मेहमानों की तरह ऑर्डर करना है, जिस चीज़ का हुक्म देंगे वो हमारे सामने आ जाएगी, और फिर अल्लाह के जो मुलाजम हैं, अल्लाह के गुलाम हैं, अल्लाह के फरिश्ते हैं, वो हमारी खिदमत करेंगे। तो हम अपने घर में खुद हमें काम नहीं करने पड़ेंगे, खुद सफाई नहीं करनी पड़ेगी, खुद सारे मामलात नहीं देखने पड़ेंगे, हमें सिर्फ इंजॉय करना होगा। तो इंजॉय तो मेहमान ही कर सकते हैं ना, किसी भी जगह पे जाए तो इंजॉयमेंट उसको ही करने का मौका मिलता है जो जहनी
फिक्र से आजाद होता है, जिसको ये परेशानी होती है मुझे ये भी करना है, मुझे वो भी करना है, मुझे इस चीज़ का भी ख्याल रखना है, मुझे उसका भी ख्याल रखना है, तो वो सुकून के साथ नहीं बैठ सकता। तो मेहमान अल्लाह के होंगे और हमारे सारे मामला अल्लाह देखेंगे। और हमारे अगर अल्लाह हमें जन्नत लेकर जाए और हमें मेहमान भी बनाए, लेकिन उसके बरक्स वो लोग जो अल्लाह की आयात का इनकार करते हैं और आखरत को भूले हुए हैं, आखरत की उनको फिक्र नहीं, परवाह नहीं, वनसूक المجرمین الی جہنم بدا, वो मुजरिम लोग जहन्नम की तरफ हांके जाएंगे। और ये वो लोग हैं कि जो आहर दम तक जुर्म करने से बाज नहीं थे, अल्लाह ने इनको दुनिया के अंदर बहुत ज्यादा मोहलत भी दी, अल्लाह ने वक्त दिया अपने आप को ठीक कर लो, लेकिन इन्होंने इस वक्त से फायदा नहीं उठाया, आखिरी दम तक अल्लाह की नाफरमानी करते रहे। सूरह ज़ुमर आयत 71 से 73 तक मुत्तकीन और कुफार के इन मराहिल का तफसीली जिक्र है, यह आपने खुद भी देख रहे। अल्लाह सुब्हान व तआला मजीद इनके बारे में फरमाते हैं, क्या इनके साथ होगा, ला यमलिकून अश्शफाअत, ना वो मालिक होंगे शफात के, इल्ला मगर मन इत्तखज़ा, जिसने ले लिया, इंद रहमानी रहमान से अहदा, कोई अहद कोई वादा, यानी शफात का हकदार वो होगा जिसे अल्लाह के यहाँ निजात हासिल होगी, जिसे अल्लाह ताला ने वादा किया होगा माफी का, निजात का। जैसे वो से नेकी है ना, तो अल्लाह सुब्हान व तआला फरमाते हैं कि जो बंदा ये करता है उसके लिए जन्नत का वादा, जैसे सबर करने वाले के लिए जन्नत का वादा। फिर और भी बहुत से अमाल ऐसे हैं जिसके बारे में कहा जाता है कि नमाज पढ़ो और नमाज तुम्हें, नमाज वादा है एक अहद अल्लाह के साथ कि तुम्हें बचाएगी। और फिर जैसे कुरान के बारे में कि कुरान गवाही देगा और अल्लाह के सामने सिफारिश करेगा, तो और भी बहुत सी नेकियाँ जिसके बारे में कहा जाता है कि ये तुम्हें बचा सकती हैं। तो अल्लाह कहते हैं कि जैसे कि अभी एक हदीस में भी आता है मुस्नद अहमद की, के नबी सल्लम ने फरमाया, अल अहदुल्लज़ी बैना व बैनहुम अस्सलातु फमन तरकहा फ़क़द कफ़र, कि वह जो हमारे और इन मुशरिकीन के दरमियान है वो क्या है, नमाज, जिसने इसको छोड़ दिया वो काफिर हो गया। तो पता ये चलता है कि कबीरा गुनाहों के मुर्तकिब ईमान वालों की तो शिफात होगी मगर कुफार की शिफात नहीं होगी। ला यमलिकून अश्शफा का मतलब है कि शिफात के मुस्तहिक वही लोग हैं जिन्होंने अल्लाह के साथ अहद किया या अल्लाह से अहद हासिल किया, अल्लाह से कोई वादा हासिल किया है। मुजरिमों के लिए कोई शिफात नहीं, यानी शिफात के बारे में कहा जाता है ना कि जिसको इजाजत होगी उनको शिफात नसीब होगी। अब इजाजत अल्लाह ताला नबी सल्लम को दे देंगे, चलो सिफारिश करो, तो अल्लाह के रसूल गुनाहगार के लिए सिफारिश नहीं कर सकेंगे, जिसका अल्लाह पे ईमान यकीनी, जो बेनमाजी है, जिसका अकीदा अच्छा नहीं। शिफात किसके लिए होगी, उन लोगों के लिए जिनका कम अज कम ईमान तो ठीक है, हाँ उनसे गुनाह हो गए, कबीरा हो गए, सगीरा हो गए, कुरान की सिफारिश की वजह से, रोज़ों की सिफारिश की वजह से, और नबी सल्लम को अगर इजाज़त दी जाएगी उनकी सिफारिश की वजह से उसको माफ़ी मिल जाएगी। लेकिन शर्त क्या है, ईमान, ईमान शर्त है। ये नहीं कि किसी को भी, जैसे आज के दौर में लोग नमाज को चखते नहीं हैं, अकीदे इतने कमज़ोर हैं, मुशरिक मुशरिकों वाले जैसे कि औलिया पीर और वलीउल्लाह को मानते हैं और उनको पूछते हैं और फिर ये कहते हैं कि अल्लाह के हाँ ये हमें बचा लेंगे। आप उस सोचें जब उनका अकीदा ही दुरुस्त नहीं है, मुशरिकों वाला अकीदा है, तो इन्नल्लाह ला यग़फ़िर व युश्रका बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, शिर्क करने वाला तो वैसे ही जन्नत में नहीं जाएगा चाहे छोटे लेवल पर शिर्क क्यों ना हो। तो उनको सिफारिश कैसे बचा सकती है, ठीक है। तो शिफात का अख्तियार किसके पास होगा, अल्लाह के पास। एक ये भी मतलब किया जाता है कि शिफात का अख्तियार अल्लाह के पास होगा, अल्लाह जिसको शिफात की इजाज़त देंगे कोई नबी या फरिश्ता अपनी मर्जी किसी की सिफारिश नहीं कर सकेगा। मंजल्लदी यशफाउ इंदहु इल्ला बिइज़्निही, कौन है वो जो जिसके पास इजाज़त है सिफारिश करने की बगैर अल्लाह सुबहान तआला की।
तो एक तरफ से तमाम मुशरिकों को, वो मुसलमान मुशरिक है या फिर उन काफिर, उनको बॉन्ड किया जा रहा है, बुत प्रस्त हो या कब्र प्रस्त, जिंदा प्रस्त हो या मुर्दा प्रस्त, हर किस्म की शिफात से महरूम रहेंगे। ठीक है, ये जो पीछे आयात हम पढ़ के आए थे ना, जो यकूनु लहुम इज्जा, दरअसल ये इसका ही जवाब है। क्या पढ़ा था उसमें? इसमें अल्लाह सुब्हान ताला फरमाते थे कि इन्होंने अल्लाह के सिवा दूसरे मबूद बना रखे, वो इनके लिए वारिस इज्जत हो। तो जवाब ये है कि तुम अकेले रह जाओगे, कोई तुम्हारी सिफारिश नहीं करेगा, यही तुम्हारे खुदा तुम्हें अकेला छोड़ देंगे। अब अल्लाह सुब्हान ताला एक सख्त तरीन बात, वकौल उत्तखज़ अर्रहमान वलदा, इन्होंने कहा कि अल्लाह ने कोई औलाद बना ली, अल्लाह ने बेटा बना लिया, बेटी बना ली, अल्लाह की बीवी भी है। अल्लाह कहते हैं लकद जिक्तुम शैयन इद्दा, तुमने इतनी बारी बात अल्लाह के बारे में कही, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। इस बात की वजह से ये इतनी वजनी, इतनी बारी बात है, तकादु समावातु, करीब है कि आसमान या तफत्तरना फट पड़े, मिनहुम इससे, इस बात से, वतंशकुस अर्जु, और शक हो जाए जमीन, फट जाए जमीन, वतखिर्रु, और गिर पड़े, अलजिबालु, पहाड़, हद्दा, रेजा रेजा होकर। अल्लाह को ये बात बहुत बुरी लगती है, अल्लाह को ये बात शदीद नापसंद है। कौन सी? कि अल्लाह के बारे में ये बात कही जाए कि अल्लाह ने औलाद बना रखी है। अबू मूसा रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लैस अहदुन असबरा अला अदन समिअहु मिन अल्लाह इन्नहुम ला यदउन लहु वलदा व इन्नहु ला युआफीहिम व यरज़ुकुहुम। अल्लाह ताला से ज्यादा तकलीफ के बाद पर सब्र करने वाला, जैसे वो सुन रहा हो और कोई नहीं है, कि अल्लाह इतना सब्र करते हैं हमारी इस बात पर कि जब ये लोग कहते हैं ना कि अल्लाह ने औलाद बनाई, तो ये एक तकलीफ दे बात है जिस पर अल्लाह सब्र करते हैं, और इसके बावजूद हमें आफियत देते हैं, लियो आफी, हमें आफियत देते हैं, वही अर्ज़ुकुहुम, और रिस्क देते हैं। क्या अल्लाह से बढ़कर कोई सब्र करने वाला, अल्लाह से बढ़कर कोई रहमान हो सकता है? क्या आप उसको एक तरह से गाली है कि अल्लाह की औलाद, क्योंकि अल्लाह की बीवी नहीं, जब बीवी नहीं तो औलाद नहीं। ठीक है, औलाद किसकी होती है? दरअसल औलाद बुढ़ापे का सहारा बनने के लिए, मोहताजी को दूर करने के लिए औलाद की ख्वाहिश की जाती है। तो अल्लाह सुब्हान तआला के बारे में अगर हम ये कॉन्सेप्ट रखें कि अल्लाह की औलाद हो, तो गोया कि हम अल्लाह को आजिज करार दे रहे हैं। सूरह फातिर में अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं, या अय्युहन्नास अंतुमुल फुकराउ इलल्लाहि वल्लाहु हुवल गनीजुल हमीद, ए लोगो तुम ही हो अल्लाह की तरफ मोहताज, अल्लाह ही सबसे बेपरवाह तमाम तरीकों के लायक है। तो बेटा बाप का मोहताज नहीं होता, बल्कि बाप अपनी कमजोरी की वजह से औलाद का मोहताज होता है। और जिस अकीदे यानी मसीह को कुफारा बनाने के लिए अल्लाह का बेटा करार दिया जाता है, दरअसल अल्लाह को इस बेटे की जरूरत नहीं है। फिर यहूद उजैर अलैहि सलाम को, और ईसाई ईसा अलैहि सलाम को, और मुशरकीन क्या करते थे? फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां कहते थे। और आज हमारे दौर के अंदर मुसलमान क्या करते हैं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला की जात तो पाक का जुज करार दे देते हैं। तो सारे एक ही खेत की मूली हैं, सारे एक ही तरफ निकले हुए हैं, बस शक्लें डिफरेंट हैं, सब ने अल्लाह के साथ जोड़ दिया। अल्लाह तो अकेला है, सुभानहू व तआला अम्मा युशरिकून, वो पाक है, वो बुलंद है उन तमाम चीजों से जिसके साथ ये शरीक ठहरा रहे। अल्लाह ताला ने इस सूरत के अंदर तमाम अंबिया का जिक्र किया, उनके वाकयात बताए, उनके मोजज़ात, सूरत मरियम पढ़े हैं तो मरियम अलैहिस्सलाम का मोजज़ा, बगैर बाप के अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम को पैदा किया, अभी एक मोजज़ा है, लेकिन लोगों ने क्या किया, उनको अल्लाह का बेटा बना दिया, और मरियम अलैहिस्सलाम को अल्लाह की बीवी, इंसान को अल्लाह के साथ जोड़ दिया। किस कदर बड़ी बात कही।
इसीलिए तो अल्लाह कहते हैं कि इतनी बड़ी बात है कि इस चीज से आसमान फट जाए, जमीन फट जाए, पहाड़ गिर पड़े। अंदाउ लिर्रहमान वलदा, कि इन्होंने दावा किया रहमान के लिए औलाद का। वमा यंबगी, नहीं लाइक लिर्रहमान रहमान के, अय्यत तखिदा वलदा, कि वो बना ले औलाद। बार बार रहमान का जिक्र है। आपने गौर किया कि यहाँ पे अल्लाह ताला ने अल्लाह ये कोई और बात नहीं की, रहमान का जिक्र बार बार क्यों है? सोचिए और करिए, तदब्बुर करिए, रहमान बार बार रहमान क्यों आया? इसलिए कि देखिए हमारी इतनी गलतियां, इतने गुनाहों की वजह से भी के बावजूद अल्लाह की सख्ती नहीं हम पर, नरमी है कि वो रहमान है। बार बार समझाया जा रहा है कि तुम इतनी बड़ी बड़ी बातें करते हो ना अल्लाह के बारे में, फिर भी वो क्या करता है, तुम्हें माफ करता है, तुम्हें रिस्क देता है। रहमान फालान के वजन पर, और ये है भी ऐसी सिफ्त जो मुसलमानों पर भी है और कुफार पर भी है। ठीक है, तो अल्लाह ताला ने अपनी ये सिफ्त बयान करके एक तरह से अपने पकीज़गी और अपनी बुलंदी को जाहिर किया कि मैं तुम्हारे इन कामों की वजह से मेरी पकीज़गी में, मेरे सिफ्त में कमी नहीं आती, लेकिन तुम अपने आप को अलूदा कर लेते हो। इसलिए अल्लाह के बारे में ऐसी बातें कहने से पहले सोचो कि तुम कह क्या रहे हो, अपने आप को शिर्क से पाक करो। वो तुम्हारी झूठी बातों को सुनकर भी तुम्हें मोहलत दे रहे हैं। तुम अपनी जात को सीखने के लिए, गौर फिक्र करने के लिए मोहलत क्यों नहीं देते? अगर हमें चंद बातों की कुछ दिन समझ ना आए, हम छोड़ जाते हैं, हमसे नहीं होगा। ठीक है, तो अल्लाह अपने बंदों को फिर भी मोहलत देते हैं, सीख ले, गुनाह करने के बाद बेला मोहलत देते हैं। अल्लाह का सजा देने का ये तरीका है, या तो वो सजा बन जाती है या फिर वो रहमत बन जाती है, अगर इंसान सोच समझ कर खुद को ठीक करता है। इसलिए इल्म की बात हो या अमल की, कुछ आपसे नहीं हो रहा, परेशान नहीं होते। रहमान है ना वो, रहमान कुफार पर भी रहम करता है और आप पर भी करता है, तो क्या करें, वक्त दें खुद को अमल के लिए भी और इल्म के लिए भी। अल्लाह आपको ज़रूर सिखाएंगे और आपको समझ बूझ भी अता करेंगे। अल्लाह हम सबको शिर्क से पाक रखे और हमें हकीकी इल्म और अमल की तरफ रागिब होने वाली सोच अता करें। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तग़फिरुका वअतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु।